क्या आप जानते हैं कि एक छोटी सी गोल्फ बॉल ने टाइपराइटर की पूरी दुनिया को हमेशा के लिए बदल दिया था। पुराने जमाने के टाइपराइटरों की सबसे बड़ी सिरदर्दी थी उनका जैम हो जाना। अगर आप थोड़ा भी तेज टाइप करने की कोशिश करते तो कीज आपस में उलझकर अटक जाती थी। लेकिन फिर IBM के इंजीनियर्स ने एक क्रांतिकारी समाधान निकाला। उन्होंने टाइपराइटर से उन पुरानी कीज को पूरी तरह हटा दिया और 88 कैरेक्टर्स को एक छोटी सी मेटल बॉल पर फिट कर दिया। इसका मैकेनिज्म कमाल का था। जैसे ही आप बटन दबाते वो बॉल बिजली की रफ्तार से घूमती और सही अक्षर सीधे पेपर पर प्रिंट हो जाता। जामिंग का झंझट हमेशा के लिए खत्म हो गया और टाइपिंग की स्पीड सीधे 3 गुना बढ़ गई।